जिनको बार बार खांसी की समस्या, जुखाम और बुखार की समस्या होती रहती है, देह में दर्द, माथे में दर्द की समस्या होती रहती है, तो वैसे कंडीशन के लिए होम्योपैथ में 3 दवा है जिसके प्रयोग करने से यह समस्या ठीक हो जाती है। तो होम्योपैथ में सबसे पहली दवा है एकोनाइट नेप्लेस 200 पोटेंसी में, दूसरी दवा है आर्सेनिक एल्ब 200 पोटेंसी में, और तीसरी दवा है रोस्टक्स 200 पोटेंसी में। ये 3 दवाओं का प्रयोग 200 पोटेंसी में 5 बूंद दवा सुबह खाली पेट में, 5 बूंद दोपहर में, 5 बूंद शाम में करने से बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है और जुखाम, खांसी, बुखार की समस्या जो होती है वो आसानी से ठीक हो जाती है।